रेफरेंस और इन सब चीज़ों के। एक बहुत इम्पोर्टेंट बात मैं बतलाना चाहूँगा, मास्टर जी ने मुझे शेयर किया है पंडित जी, और यह है कि जो बच्चे यहाँ पर अभी 30 बच्चे जो लिस्ट बनाई है उसको ये आधा करके जो $70 की फ़ीस है वो हाफ करके $35 किया है फॉर एग्ज़ाम्पल। क्योंकि अगर इस तरह से हम जो मदद करते हैं बच्चों की, तो 6 महीने बाद जो फसल यहाँ पे कटने शुरू हो जाएगी, तब फिर उनका पेरेंट्स जो है वो शायद समर्थ होंगे कि वो बाकी जो पैसा है वो भर चुका सके। तो ये बहुत अच्छी आइडिया है एंड आई सल्यूट यू फॉर दैट आइडिया। बिकॉज मैंने भी सोचा है कि वैसे देखा जाए, भले किसान के घर पहाड़ी इलाका में है, लेकिन इनका जो इनकम है वो तो डूब गया था। और अगर हम 10-15 बच्चों को सिर्फ दे और बच्चे छूट जाए तो ठीक नहीं, तो थोड़ा बांट कर खा ले। सही बात, बहुत ही सुंदर बात, बहुत सुंदर। पूरा 30 है, 30 ना? 30 बच्चे। अच्छा ठीक है, तो 30 बच्चे जो हैं, और स्कूल की व्यवस्था देखकर और इस ग्राम की स्थिति देखकर, जैसे लोगों की फसल नष्ट हो गई बाढ़ के कारण से ना, जी हाँ, इसके लिए हम लोग उस 30 बच्चों का फीस आपको दे देंगे। 6 महीने के लिए ना जी। जो जैसे जिस तरह से हमने वो बनाया है, आप आधा दे रहे हैं ना जी? हाँ, तो ठीक है। ये अभी से चलेगा, लगभग अप्रैल में अनाज बोने लग जाएंगे। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त में कैश फ्लो शुरू हो जाएगा। ठीक, तो वो जो हम देंगे वो राइट है, जो ये जो फंड्स नीडेड आपने किया है, हाँ। इसका टेली मैंने किया है। ठीक, तो इसका टेली से मेरे हिसाब से ये $1410 ठीक है, आती है। ठीक है, बहुत अच्छा है। तो इतने पैसे में जो 30 स्टूडेंट ने आपको जिस 30 स्टूडेंट की लिस्ट बनाई है वो पूरी हो जाएगी, एटलीस्ट फॉर फ्यू मंथ्स। कितना महीने तक ये चलेगा? लगभग अक्टूबर तक भी जाएगा। ओ चलो, हाँ। तब जानो साल हो। हाँ, बिकॉज वहाँ से जो कुछ बचा है, जैसे अभी $38 है, तो वो भर लेंगे। ठीक, हाँ, वो भर लेंगे। ये काफी मदद हो जाएगी। बहुत मदद है, बहुत बड़ा मदद है बस। बिकॉज $1,400 एक संस्था से एक संस्था में लाना, ये भारी बात है, भारी रकम है। बिकॉज आप रकम को देखें, 1,400 कैटरिंग फॉर सो मेनी स्टूडेंट्स, 30 स्टूडेंट्स। और फिर आप लोग एक कमरंगा साहू में सिर्फ नहीं गए हैं, ये फंड्स और भी स्कूल में इलावा में भी गई थी ना जी? इलावा में नंद्रला आप गए? नंद्रला। अच्छा, नंद्रला गए, कमरंगा साहू, फिर नंबितू में भी हुआ होगा जी? अभी हम जाएंगे। ओ, शुरुआत यहाँ से हुआ, नंद्रला से फिर अभी कमरंगा साहू प्राइमरी स्कूल है। आप देखिएगा, तो ये कोई मामूली बात नहीं है। और बात काबुआ हाँ। नांदी शिक्षा के प्रति आप लोगों ने जो कदम उठाए वहाँ पर, और आप लोग भले वहाँ चले गए, आप यादों के साथ वहाँ जीते हैं। यहाँ पर थोड़ी सी मुसीबत आई या ज़्यादा सी मुसीबत आई, आप लोगों ने सहारा दिया, ये बहुत बड़ी बात है। वो क्या बतलाया आपने कि आप सोचा था हम इंडिया से हैं? हम लोग फीजी से तो चले गए, परंतु फीजी को और फीजी की जो प्रेम है, जो प्यार है, वो अपने से नहीं निकाले। फीजी से निकल गए, परंतु फीजी को अपने से नहीं निकाले। नहीं निकाल सकते हैं, और ना ही निकालेंगे। अच्छा, यही बात, क्योंकि ये अनुभव मैंने भी की है। भारतवर्ष में जब गए, जब बारिश होती थी, सावन का महीना आता, हम नहाते और यार दोस्त के साथ बैठते, सोचते कि भाई देखो, बीन हम ही टाइम बीन तोड़ के बॉइल नहीं करता रहा। इस गांव में और कुछ रहा नहीं, तो हम लोग घुघरी बने, तो याद आवे सब। अच्छा मास्टर जी, हम लोग हैं कार्ड हम ला कर दे देंगे। हम लोग हैं श्री राम मंदिर ईस्ट पालो आल्टो कैलिफोर्निया से। हम हैं परमानंद शर्मा, हमारे साथी हैं भैया राजकमल सिंह, और हम लोग पालो आल्टो कैलिफोर्निया में
जब सुना गया कि बाढ़ से पीड़ित लोग हैं, कई लोगों का घर नष्ट हो गया और ग्राम में जितने फसल थे वो नष्ट हो गए, तो इसके लिए हम लोगों ने कुछ ऐसे प्रयत्न किया कि लोगों को बताएं और जो कुछ भी उनकी शक्ति अनुसार धन की इकट्ठा कर सकें, तो उसको हम लोगों ने किया। लोगों ने बहुत सहयोग प्रदान किया धन से, तो उसको लेकर फिर हम लोग ऐसे विचार किया कि चलो देख कर अपने आप देते हैं। तो हम लोग लेकर आए हैं। हम लोग ताबुआ से शुरू किए हैं, ताबुआ, बाल, ओटोका, नांडी और ये सिंगतोका, ये हमारी अंतिम स्टॉप है स्कूल वाइज। तो ये पाठशाला में हम लोगों ने सोचा कवना का साउ काफ़ी भीतर जाना पड़ता है, परंतु हम लोग ज़्यादा करके भीतर गए। घर पर भी गए हैं तो फूड वाउचर्स हम लोगों ने बांटा। तो यहाँ पर ऐसे विचार हुआ कि चलो अब ये स्कूल है, यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या है और फिर उसके अनुसार हम लोग पूर्ण प्रयत्न करेंगे कि जितना भी सहयोग हो सके उतना करेंगे, है ना। तो अब हम चाहेंगे कि हमारे हेड मास्टर जी आप अपना परिचय दे दें और आगे जो कुछ भी आप बोलना चाहे श्री राम मंदिर के प्रति और हमारे प्रति जो हम आए हैं, फिर उसके पश्चात हम लोग देखेंगे क्या हो सकता है। धन्यवाद पंडित जी। मैं हूँ मिस्टर राजेंद्र दास, जो इस पाठशाला के मुख्य अध्यापक, और इस पाठशाला में मैं कुल मिलाकर 6 साल से सेवा प्रदान कर रहा हूँ। और जैसे कि आप देख सकते हैं कि इस पाठशाला और शहर का अंतर कितना है, और इस रास्ते का जो रास्ता जो है वो भी कुछ ठीक नहीं है। इसके लिए हम आप दोनों को बहुत हृदय से धन्यवाद देते कि आपने कठिन प्रश्न उठाकर और इतने भीतर आए। हम अभी तक देखते थे कि जितने भी डोनर्स आते थे, हम सुनते थे कि डोनर्स आते थे और ओवरसीज से आते थे, लेकिन वे इतना भीतर आने के लिए किसी तरह की प्रश्न नहीं उठाए। तो आप दोनों को हम बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि आपने उचित समझा जो हमारे पाठशाला है इसको किसी न किसी रूप से जो मदद है उसको पहुंचाए। आप शायद सुने भी होंगे और शायद टीवी वगैरह में देखे होंगे, इंटरनेट में देखे होंगे, जो नंदीतू गांव था उसका जो बाढ़ का असर था बहुत भारी था। लोगों के घर में पानी था, कुछ लोगों के घर लगभग डूब गया था, कुछ लगभग एक फीट या आधा फीट बचा था जो रूफ डूबने से। और जितने भी लोग यहाँ पर है वो किसान हैं, तरकारी भाजी बोते हैं, इसीलिए जो सैलड बाउल कहते हैं, सैलड बाउल खास करके ये नंबीतू है। अगर यहाँ तो जो बुक्स वगैरह था, कुछ बुक्स वगैरह हम यहाँ पर हासिल कर चुके हैं। और ख़ास समस्या अभी ये है कि हमारे जो बच्चे हैं यहाँ पर जो टेक्स्ट बुक्स है वो कोई भी संस्था नहीं मदद करता है, तो उसके लिए पाठशाला टेक्स्ट बुक्स उधार लेकर आए बुक्स शॉप से और बच्चों को दिए। और यहाँ पर ऐसा होता है कि बुक रेंट चार्ज किया जाता है और बिल्डिंग फंड लिया जाता है, मिनिमम है $10 एक चार्ज पे। तो इसी तरह से ये जो समस्या है अभी हमारे पास बनी हुई है, बुक रेंट और बिल्डिंग फंड। कुल मिलाकर करीबन कितने बच्चे होंगे हमारे पाठशाला में? कुल मिलाकर 72 बच्चे हैं। 72 बच्चे। एक बच्चे का कितना? $25 साल का पूरा भरना पड़ता है। उसमें ये बुक रेंट, बिल्डिंग फंड, जी हाँ, दोनों हो जाता है। तो $25 पर स्टूडेंट विल टेक केयर, जी हाँ, वो एंटायर ईयर, एक साल के लिए $25 एक बच्चे के लिए पूरा काम करेगा। $25 ये यहाँ की बात कर रहे हैं ना? जी हाँ। फिर साथ में हमारे स्कूल के साथ जुड़ा हुआ है नंबीतू इंडियन स्कूल किंडरगार्टन, जिसका निर्माण हमने यहाँ पर आकर 2004 में किए। ये मद्देनजर रखते हुए कि जो बच्चे यहाँ पर जब क्लास 1 में आते हैं तो बेचारे कुछ नहीं जानते पाठशाला के बारे में, खास करके क्योंकि माता पिता तो दिन भर व्यस्त रहते हैं खेती बाड़ी में। और यहाँ पर जब बच्चे क्लास 1 में आते हैं तो लगभग एक टाइम लग जाता है हम लोगों को उनको सुधारने के लिए।